मैं गाय खोलूंगा। हाँ यही है। क्या कर रहे हो? क्या हुआ? नहीं कंप्लेन ली है। किससे लिए आपने? किससे लिए? एक बंदे को दिया भी 3.25 लाख रुपए वहाँ पर, वो वहाँ पर बैठा हुआ है। कौन है बंदा? बुलाओ जरा उसको। शलवार कमीज में बैठा हुआ है। आप बुलाओ ना। क्या आप बुलाए ना? आपका बंदा भाईजान 3.25 लाख रुपए आपको दिए अभी। कब दिए भाई? यहाँ पर अभी वो कोने पर भाई मेरे को पैसे नहीं दिए भाई, इन्होंने पैसे नहीं दिए। 3 लाख रुपए आपको दिए भाई आप लोगों ने दिए ही नहीं पैसे भाई, ये चोर है, पकड़ो इनको। चोर नहीं है, चोर आप हो यहाँ पर। एक मिनट, ये हमारी क्या हो गया? आप छोड़े इसको। भाई कब पैसे दिए हैं? भाईजान खरीदी हमने, खरीदी है। किसने खरीदी दी ये हमने लिए है 2.5 लाख रुपए की हमने लिए। 2.5 लाख किसको दिए है भाई? है पीछे भाई है वहाँ पर, उनको दिया। देखिए मौलाना जो आपके साथ थे, जो पगड़ी बांधे हुए थे, मौलाना जो आपके साथ थे पगड़ी बांधे हुए थे। नहीं भाई, पगड़ी बांधे हुए थे, नहीं बांधे हुए थे? बांधे हुए थे ना। ये बंदा झूठ बोल रहा है। इस बंदे ने चोरी करना है। ये हमारी चीजें, ये हमारी चीजें हम लेके जाएंगे। 3 तक गिनती गिनूंगा मैं, अभी बता रहा हूँ। एक की जगह मैं 2 लेके जाऊंगा यहाँ से। मैं एक की जगह 2 लेके जाऊंगा। और यार क्या हुआ? कहाँ लेके जा रहे हो? हमारा मसला है खरीद। कहाँ से? किससे लिया? क्या अभी तो लिया हम लोगों ने। किससे? एक बंदे से यहाँ पर। रईस भाई। कौन है भाई? ग्रीन कपड़े पहना हुए यहाँ पर। कौन सा? ये तो नहीं है। आप सबने ये लिया है? नहीं, कहाँ लिया मेरे से? हैं? कहाँ लिया मेरे से? भाईजान अभी आपसे लिया है 3.5 लाख में। भाई कहाँ लिया मेरे से? भाईजान झूठ क्यों बोल रहे हो? अभी तुमने इसके 5.5 लाख रुपए मांगे थे, हमने 3.5 लाख में डन भाई किया। हमारे से कोई तुम्हारा सौदा नहीं हुआ। अभी हमने पेमेंट करी है इनको, अभी हमने करी है। ये मुंह पे झूठ बोल रहा है यार। मेरी बात सुने, मेरी बात सुन। जल्दी अभी जल्दी करना वो आज। हाँ भाई कहाँ ले गए यार? भाई दाढ़ी वाले ने तो पैसे दे दिए। किसको दे दिए? वो दाढ़ी वाले यार, अभी आपको पेमेंट किया हमने। अबे किधर दिया भाई? किसको दिए पैसे? आपको 5-5 हजार के नोट दिए, 2 लाख। मेरे पास 10 रुपए नहीं है। क्या कर रहे हो? पैसे दिए? भाईजान आप वहाँ पर खड़े हुए थे, आप वहाँ पर खड़े हुए थे। चोरी करके लिए आ रहा हूँ। चोरी नहीं है, 2 लाख रुपए दिए हैं, ठीक है ना? ऐसा नहीं है। चोरी करके लिए आ रहा हूँ। उन्होंने 4 लाख रुपए बताए थे इसके। बात कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं? सुनो, हम दोनों अंदर आए, आप वहाँ पर खड़े हुए थे। हमने आपके गाय के रेट पूछे, आपने उसकी जोड़ी बताई थी 6 लाख की। हमने बोला ये यहाँ पर आए कितने की? आपने 3.25 लाख। मैं बोल रहा हूँ तुम लोग चोर हो। चोर नहीं हम लोग। 5,000 के नोट दिए तुम्हें। चोर आप नहीं है। 5-5 रुपए के 3.25 लाख रुपए दिए तुम्हें। 5-5 के नोट 5.25 कहाँ दे दिया आपने? के चोर छोड़। किसको दिया? किसको दिए बंदे को? ये हमारी गाय है, पकड़ो इनको। ये हमारी गाय, मैं बता रहा हूँ। छोड़ भाई आपने पैसे किसको दिए? पैसे दिए मैंने तुम्हें दिए। छोड़ दो, चलो गाड़ी आ चलो आप छोड़ दो, छोड़ो। मारे तुम्हारे भाई वो एक दाढ़ी वाले थे। दाढ़ी वाले थे। पैसे दिए, तुम्हें लूट रहे हो ना? पैसे दिए, गाड़ी लेके गए यार, हमने खुद पैसे दिए। मैंने बोला मैं सही बता रहा हूँ, मैं लेके जाऊंगा। मैं बता रहा हूँ, मैं लेके जाऊंगा, मैं लेके जाऊंगा। जा सकता तू बछड़ा, हमारा बछड़ा। वो वहाँ पर बंदा बता, मैंने आपको 3.5 लाख रुपए वहाँ पर दिए। 500 रुपए मिठाई के भी दिए, ये लेके गए। मैंने दिया है, अपना हाथ से दिया है। 1 मिनट झगड़ा नहीं करो, सब्र करो। हाँ भाई, कितने पैसा दिया? 3.5 लाख रुपए इनको दिया अभी। तुमको पैसा मिला? नहीं मिला ना हमको। भाईजान बात सुनो, 5 लाख रुपए इन्होंने हमसे बोले थे। 5 लाख रुपए, 3.5 लाख रुपए में ये बंदा मुकर रहा है। अभी ये बंदा मुकर रहा है। हाँ भैया, क्यों नहीं दिया इसने? चलो बता रहा हूँ। कौन पता नहीं, पैसे नहीं दिया आप लोगों ने। खुद पैसे दिए भाई? नहीं दिया बाबे, बोल रहे हैं नहीं दिया पैसा। इस बंदे को अपने हाथ से दिए हैं, क्या दूंगा कसम से, मैं नहीं छोड़ूंगा। मैं यही गिरा दूंगा, यही गिरा। रुपया भी नहीं दिया। क्या फोन करते हैं? आपको दिए नहीं दिए क्या? किधर दिए? 4.25 तुम्हारे को 5-5 हजार के चोरी करके लिए आ रहा हूँ, पकड़ो इनको। किधर दिए तूने यार? मैं मेरी बात सुने, बछड़ा लेके जा रहे हो? 4.25 लाख रुपए आपने बताए थे, 2 लाख में डन करे, 2 लाख में डन करे। डन करे, लेकिन हाँ। आपने दिए किधर? आपको वहाँ पर दिए साइड में। अरे नहीं दिए ना, मेरे को किधर दिए? इन्होंने बोला कि मेरी बात सुने, कौन है? हमारी गाय है ये। गाड़ी आ गई, चलो। कैसे दिए भाई? आपको पैसे दिए ना? मुझे कैसे दिए यार? कब दिए? नहीं, इनके हाथ में दिए थे 5-5 रुपए के नोट, 3.25 लाख। छोड़ दो बछड़े को। अच्छा, हम कर रहे हैं रिकॉर्डिंग, हम रिकॉर्डिंग वो बता दें, लेकिन ये मेरी गाय, मैं लेके जाऊंगा। हमने आपसे मजाक किया।
कुछ भी नहीं भाई, ये सिर्फ रिकॉर्डिंग हो रही यहाँ से। बता रहे भाई, बता रहे मैं बता रहा हूँ हमारे रिकॉर्डिंग है वो नहीं देखते। अच्छा नहीं देखते, आप देख लो वो देखो कैमरे, आप ये हमारा रिकॉर्डिंग हो रही है।